हाउ टू क्रैक नीट इन 3 वीक। बहुत सिंपल है। हार्ड वर्क करने का टाइम गया, अब आपको स्मार्ट वर्क करना है। आपको क्या करना है, आपको स्ट्रॉन्ग बनना है। सबसे पहले आपको अपने हाथ पैर तोड़ लेने। क्या बोला तूने? फिर आपको विकलांग कोटे का कागज बनवाना है, बड़ा हरामी हो। जिसमें 3 हफ्ते लग जाएंगे। फिर आप उस कोटे के थ्रू किसी भी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं। बात तो सही है। ऐसे ही करियर डिस्ट्रॉइंग टिप्स एंड ट्रिक्स के लिए फॉलो करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए।